Friends, this is Vikram Prasad Balyawala in USA. I have presented a video about the damage by the woodpecker. जो मेरे हिंदी स्पीकिंग भाई हैं, देखिए कि यहाँ अमेरिका में घर जितने होते हैं वो बाहर के लकड़ी के होते हैं, भीतर के भी लकड़ी के होते हैं, और जो कुछ सड़ जाते हैं बाहर वाले तो उसमें कीड़े लग जाते हैं और वो वुडपेकर खाने लगते हैं, जैसे मेरे यहाँ हुआ था। फिर बाद में सारा बदलवाना पड़ा। यहाँ हम एक वुडपेकर को दिखाए हैं जो कि मेरे पेड़ को खा रहा है। इसमें डस्ट लाइक कोई चीज़ गिर रहा है जो कि हो सकता है कि किसी कीड़े का भी हो। सो देखिए, एंजॉय कीजिए। थैंक्स।